दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि जब भी मौसम में कोई बदलाव होता है तो इसका असर आपकी इम्यूनिटी पर पड़ता है और अगर आपकी इम्यूनिटी कमजोर है तो आपका बीमार पड़ना लगभग तय है। और तापमान में अचानक बदलाव की वजह से ही अक्सर लोग सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार और वायरल जैसी समस्याओं का शिकार हो जाते हैं और इनका इलाज अगर सही समय पर ना किया जाए तो आगे चलकर ये सब बड़ी समस्याओं में भी बदल सकते हैं। इसीलिए आज के वीडियो में हम बताने जा रहे हैं कि मौसम में अपना और अपने परिवार के सदस्यों का ख्याल रखने के लिए आप दवाइयों का सेवन करने की बजाय कौन से घरेलू नुस्खों को अपनाकर स्वस्थ रह सकते हैं, क्योंकि घरेलू नुस्खों का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता और ये बीमारी को दबाने की बजाय जड़ से दूर करने में मदद करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली चीज जो है वो है छोटी इलायची या फिर इसको आप हरी इलायची भी बोलते हैं। हमारे किचन में पाए जाने वाला सबसे बेहतरीन मसालों में से एक है छोटी इलायची। अगर आप सर्दी, खांसी, फ्लू, गला खराब, ड्राई कफ या कंजेशन की समस्या से परेशान हैं तो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर इलायची आपके लिए काफी मददगार साबित हो सकती है। आप चाहे तो इलायची वाली चाय का सेवन कर सकते हैं या फिर आप 1 कप पानी में 2 या 3 इलायची डालकर उबालें और फिर उसे छान कर उस पानी में शहद मिलाकर पी लें। ऐसा करने से सर्दी, खांसी की समस्या दूर होती है और साथ ही इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होती है, जिससे आप बदलते मौसम में बीमार नहीं पड़ते हैं। अगली चीज है दोस्तों नींबू और शहद। सर्दी, खांसी का इलाज करने के लिए शहद और नींबू का इस्तेमाल काफी पहले से होता आ रहा है और डॉक्टर भी दवाइयों के साथ कई बार इसका सेवन करने की सलाह देते हैं। इसके लिए आपको 1 गिलास उबले हुए पानी में 1 नींबू और शहद मिलाकर रात को सोते समय पीने से जुकाम में फायदा होता है। आप पका हुआ नींबू लेकर उसका रस निकाल लीजिए, इसमें शहद डालकर इसे गाढ़ा बना लीजिए, इसमें इलायची का पाउडर मिलाकर पीने से भी राहत मिलती है। इसके अलावा आप गुड़ का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि गुड़ का सेवन इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, जिससे कि आप बार बार बीमार ना पड़े। सर्दी, खांसी, बुखार आपको छू भी ना पाए, इसलिए गुड़ का सेवन बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। इसके लिए आप रोजाना थोड़ा सा गुड़ खाएं, लगभग 5 ग्राम तक आप गुड़ खा लें, क्योंकि इसके सेवन से फेफड़े साफ होते हैं और धमनियां भी साफ होती हैं। आप चाहे तो चाय में चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर रात में सोने से पहले भी गर्म दूध के साथ गुड़ खा सकते हैं। इसके अलावा आप चाहे तो खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा सकते हैं। अगली चीज है दोस्तों हल्दी। औषधीय गुणों से भरपूर हल्दी को जुकाम और खांसी से बचाव के लिए बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। ये गले की खराश से लेकर बंद नाक तक की समस्या को भी ठीक कर सकती है। एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर हल्दी छाती में फंसे म्यूकस को बाहर निकालने में मदद करती है। इसके लिए आप 2 चम्मच हल्दी पाउडर को 1 गिलास दूध में मिलाकर सेवन कर सकते हैं। हल्दी वाला दूध पीने से कोल्ड में भी फायदा होता है और दूध में मिलाने से पहले दूध को गर्म अवश्य कर लें। इसके सेवन से बंद नाक और गले की खराश दूर होती है। इसके अलावा आप हल्दी को पानी में उबालकर उसके गरारे करें या हल्दी के पानी को पी भी सकते हैं। अगली चीज है दोस्तों खजूर। खजूर एक ऐसा आइटम है जो इम्यूनिटी को बढ़ाने के साथ साथ शरीर के लिए एक टॉनिक की तरह काम करता है। आप चाहे तो सीधे खजूर का सेवन करें या फिर दूध में मिलाकर खजूर का सेवन कर सकते हैं। अगर आप वयस्कों के लिए बना रहे हैं तो दूध में 5 से 10 खजूर उबाल लें, फिर खजूर को खा लें और ऊपर से दूध पी लें और बच्चों को आप 1 से 3 खजूर दे सकते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको हमारी आज की जानकारी अवश्य ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक और अपने दोस्तों से शेयर अवश्य करें और स्वास्थ्य से संबंधित ऐसी ही जानकारियां रोज देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।